दुनिया के ऐसे जानवर जो आपको बना देंगे करोड़पति। नंबर 1 स्टैग बीटल। ये कीड़ा रातों रात किसी को भी करोड़पति बना सकता है, क्योंकि मार्केट में इसकी कीमत 1 से 1.5 करोड़ रुपए के बीच होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि इनके शरीर में एक खास तरह का ऑयल पाया जाता है, जिससे बहरे लोगों के कान का इलाज किया जाता है। नंबर 2 टोके गेको लिजार्ड। ये मामूली सी दिखने वाली छिपकली इंटरनेशनल मार्केट में 1 करोड़ रुपए की बिकती है, क्योंकि इसका इस्तेमाल बहुत सारी दवाइयां बनाने में किया जाता है, जो कि किडनी और लंग्स में होने वाली खतरनाक बीमारियों से बचाती है, और यही वजह है कि इसकी कीमत इतनी ज्यादा होती है। नंबर 3 हनी पॉट एंट्स। इन चींटियों को मामूली समझने की गलती बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि जो आप इनके पीछे ये गोल गोल देख रहे हो वो असल में दुनिया का सबसे महंगा शहद है, जिसके 10 किलो की कीमत 1 करोड़ रुपए से भी ज्यादा होती है। वैसे क्या आपने कभी इन चींटियों को देखा है? कमेंट करके जरूर बताना।